तो है गाइस, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में अमेजन का सारे आंसर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अमेजन ऐप को ओपन करते हैं और देख लेते हैं आज का प्राइस क्या है। तो गाइस, इस तरह इंटरफेस आएगा और उसके नीचे स्क्रॉल करके आना है। स्क्रॉल करने आने के बाद यह आपको देखा जाएगा, यहाँ देख सकते हैं आप। तो यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ क्लिक करना है। दोस्तों, यहाँ देख सकते हैं आप कितने पे खेलेंगे। तो मोर 10,000 50,000। तो आप में यहाँ डेट टिप में क्लिक करता हूँ, स्टार्ट पर क्लिक करता हूँ, फटाफट से डाल देते हैं दोस्तों। और दोस्तों, ये लास्ट वाला आंसर है और इसको आप ढूंढ नहीं पाएंगे। जैसे ही अमेजन ऐप को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल करके आना है। स्क्रॉल करके आने के बाद वहाँ लिखा होगा 99 रुपीज़ अमेजन, कुछ ये भी लास्ट वाला आंसर है। तो चेक करें और मिल जाए। तो मिलते हैं फिर एक वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।